Hello students, this is third lecture on topic dielectrics. In last lecture we discussed about the polar and non-polar dielectrics. What is the effect of electric field on polar dielectric and on non-polar dielectric? Okay, now let us see some terms, quantities and concept related to that. First, polarization. What is meaning of polarization? The alignment of electric dipole moment vectors of polar molecules or induced polar molecules in electric field is called as polarization. See, when dielectric may be polar or non-polar molecule is kept in electric field, the net effect is same. The dipole moments polar mein ya induced dipole moments non-polar mein are aligned in the direction of external electric field. That phenomenon is called as polarization. So the phenomenon of alignment of dipole moments of permanent or induced dipoles in the direction of applied electric field is called as polarization. Magnetism में इसी को बोला जाता है magnetization. वो भी हम लोग पढ़ेंगे, तब मैं वापस रिवाइज कर दूंगा आपको. So polarization of dielectric does not result in any net increase in charge. इसकी वजह से चार्ज नहीं बढ़ता है, खाली पोलर और नॉन पोलर के जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्जेस है उसमें रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट आता है और चार्जेस में रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट इंट्रोड्यूस होता है, इतना है. Now what is meaning of polarization vector or polarization density? ये जो quantity है, it describes the extent to which molecules of dielectric are polarized by an external electric field. So induced dipole moments per unit volume is called polarization vector. Induced dipole moments per unit volume is called as what? Polarization vector. And polarization vector जो है इसका magnitude यानी numerical value to express जो quantity use करते हैं उसको बोलते हैं polarization density. इसका unit क्या रहेगा? Dipole moment per unit volume. Dipole moment का unit क्या? Coulomb meter. अपॉन वॉल्यूम का यूनिट क्या? मीटर क्यूब. मैं वापस रिपीट करता हूं, डाइपोल मोमेंट क्या होता है? प्रोडक्ट ऑफ चार्ज एंड डिस्टेंस बिटवीन द टू चार्जेस फॉर्मिंग द डाइपोल, कूलम्ब मीटर. अपॉन वॉल्यूम का यूनिट मीटर क्यूब, तो कूलम्ब पर मीटर स्क्वायर, ये हो गया यूनिट ऑफ पोलराइजेशन वेक्टर या पोलराइजेशन डेंसिटी. ध्यान रहे, सेम यूनिट हम लोगों ने और एक क्वांटिटी को डिस्कस किया था, वो था क्वांटिटी चार्ज पर यूनिट एरिया, सरफेस चार्ज डेंसिटी. तो शायद पोलराइजेशन डेंसिटी और चार्ज पर यूनिट एरिया में कुछ रिलेशन हो सकता है, आगे डिस्कस करेंगे. और एक टर्म है, सिलेबस में नहीं है लेकिन इसी के साथ लिंक है, काम आएगा, डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ और डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ऑफ डायलेक्ट्रिक. कैसे? जैसे जैसे आप इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते जाओगे और उसका मैग्नीट्यूड बढ़ाओगे तो धीरे धीरे डायलेक्ट्रिक के सरफेस पे जो चार्ज आ जाते हो ये चार्ज डिटैच होने लगते हैं, राइट? सो द मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड दैट डायलेक्ट्रिक कैन बेयर विदाउट द डिटैचमेंट ऑफ चार्ज उसको बोलते हैं डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ. मैं यहां से वापस पढ़ता हूं. When dielectric is placed in a very high, strong electric field,
the outer electrons get detached from their permanent atom, and therefore the dielectric behaves like a conductor because charges free ho gaye. So this phenomenon is called as dielectric breakdown because electrons move hone displace hone ki jagah detach ho rahe. So maximum electric field or potential gradient same hai. Potential gradient matlab potential difference per unit length wahi electric field hota hai. Can be applied to the dielectric without the background. मतलब कितना maximum bear करता है is called as dielectric strength. इसका unit होता है volt per meter. क्योंकि electric field है volt per meter भी ले सकते हैं या newton per coulomb भी ले सकते हैं intensity का numerical. जैसे मैंने आपको यहां बोला था कि डायपोल मोमेंट पर यूनिट वॉल्यूम इज पोलराइजेशन डेंसिटी या पोलराइजेशन वेक्टर जिसका यूनिट था कूलम पर मीटर स्क्वायर और यूनिट ऑफ सरफेस चार्ज डेंसिटी भी कूलम पर मीटर स्क्वायर होता है. तो दोनों में एक रिलेशन है. डायमेंशनली तो सेम दिख रहे हैं न्यूमेरिकली देखते हैं तो एक दो मार्क का ये सिंपल क्वेश्चन एग्जाम में आता है. Relation between polarization density and surface charge density. See, suppose the dielectric slab जिसका surface area A और thickness D kept in electric field. इसे diagram में देखो ये positive plate of capacitor है ये positive plate of capacitor है ये निगेटिव प्लेट ऑफ कैपेसिटर है. अगर ये प्लेट एरिया कैपिटल ए है तो इस डायलेक्ट्रिक का ये सामने का फेस क्रॉस सेक्शन इसका एरिया भी कितना रहेगा ए और प्लेट सेपरेशन अगर डी है तो डायलेक्ट्रिक का थिकनेस भी कितना रहेगा डी. तो यह उन्होंने बोला है सपोज द डायलेक्ट्रिक स्लैब मतलब दो कंडक्टिंग प्लेट्स के बीच में जो स्लैब रखा है डायलेक्ट्रिक स्लैब यहां दिख रहा है ये ब्लू इन कलर इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया साइड का एरिया ए है एंड थिकनेस सॉरी सरफेस एरिया कितना है पूरा सरफेस एरिया बाहर का ये कितना है ए है और थिकनेस कितना है डी है. प्लस एंड माइनस क्यूपी ये चार्ज इंड्यूस हुआ. चार्ज कैसे इंड्यूस होता है देखो मैं यहां दिखाता हूं. ये डायलेक्ट्रिक स्लैब रखा है इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर. अब ये डायलेक्ट्रिक स्लैब पोलर हो या नॉन पोलर हो कुछ फर्क नहीं पड़ता है. एक स्टेप का फर्क है अगर ये पोलर है तो बाय डिफॉल्ट डायपोल्स प्रेजेंट है तो होगा क्या डायपोल्स आर अलाइन इन द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब पॉजिटिव पोल राइट में निगेटिव पोल लेफ्ट में हर जगह देखो ऐसे अलाइन हो जाएगा. अगर डायलेक्ट्रिक पोलर होगा तो अगर नॉन पोलर होगा तो एक स्टेप ज्यादा पहले वो डायपोल्स में कन्वर्ट होंगे मतलब इंड्यूस डायपोल्स तैयार होंगे फिर अलाइनमेंट होंगे. जैसे मैंने बोला है स्टूडेंट्स का फिजिक्स पढ़ने का मूड नहीं है तो क्लासरूम में पहले टीचर क्या करेगा स्टूडेंट्स का मूड सेट करेगा फिजिक्स पढ़ाने के लिए और फिर पढ़ाएगा. ये हो गया नॉन पोलर डायलेक्ट्रिक्स का कंसेप्ट. और स्टूडेंट्स फिजिक्स पढ़ने के मूड में है तो उनको मूड सेटअप करने की जरूरत नहीं है. मूड सेट करना है मोमेंटरी चेंज है क्योंकि टीचर को पढ़ा रहा है. तो देखो ये डायलेक्ट्रिक्स हो गया. अभी इसमें मैंने ये जो डॉटेड रेक्टेंगल ड्रॉ किया है ये पार्ट जीरो हो जाएगा क्योंकि ये निगेटिव पोल और ये पॉजिटिव पोल कैंसल ये नेगेटिव पोल ये पॉजिटिव पोल कैंसिल ऐसे पूरा रेक्टेंगल का इफेक्ट जीरो हो जाएगा. ठीक है क्योंकि ये चार्जेस कैंसिल हो रहे एक दूसरे से तो रेक्टेंगल में जो इनक्लोज पार्ट है ये आपको कुछ देगा नहीं जीरो हो जाएगा. तो बचेगा ये एक प्लेट जैसे पार्ट जो पॉजिटिव चार्ज कैरी कर रहा है और ये प्लेट जैसे चार्ज जो निगेटिव चार्ज कैरी कर रहा है. तो ये जो है ये पॉजिटिव इंड्यूस चार्ज है और ये जो है निगेटिव इंड्यूस चार्ज है.
पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस होता है नियर द नेगेटिव प्लेट ऑफ कैपेसिटर और नेगेटिव चार्ज इंड्यूस होता है नियर द पॉजिटिव प्लेट ऑफ कैपेसिटर, यही यहाँ पे दिखाया। तो प्लस क्यूपी यहाँ पे है, माइनस क्यूपी यहाँ पे है, इंड्यूस चार्ज है। ये तब तक रहेगा जब तक इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करके रखा है, और ये चार्ज रिसाइडिंग किस पे, एरिया ए पे, जो मैंने बोला था। ओके, तो सरफेस चार्ज डेंसिटी कितना हो गया, ये इंड्यूस है, ये पोलराइजेशन की वजह से आया है। डायलेक्ट्रिक्स पे पहले चार्जेस नहीं थे, चार्जेस कैसे इंट्रोड्यूस हुए मैंने आपको दिखाया यहाँ पे, ये वाला अंदर का इफेक्ट नल हो गया, खाली ये चार्जेस इंड्यूस हो गया। और ये चार्ज कितने एरिया पे इंड्यूस हुआ है, साइड का क्रॉस सेक्शन ए पे। तो क्यूपी अपॉन ए ये हो गया सरफेस चार्ज डेंसिटी, लेकिन ये चार्ज इंड्यूस हुआ है तो क्यूपी अपॉन ये हो गया इंड्यूस सरफेस चार्ज डेंसिटी, जिसको हम लोग डिनोट करेंगे सिग्मा पी से। तो सिग्मा पी हो गया क्यूपी अपॉन ए। ओके, इसमें क्या है, जो डायपोल्स है ये डायपोल है, तो डायपोल में ये चार्ज कितना है क्यू, ये चार्ज कितना है माइनस क्यू। मानो दोनों चार्जेस में जो सेपरेशन है ये डी है, जैसे मैग्नेटिज्म में दोनों पोल्स में जो सेपरेशन है हम लोग 2L से लेते हैं, वही 2L यहाँ पे D से डिनोट किया जा रहा है। दोनों पोल्स में जो डिस्टेंस है मैग्नेटिज्म में उसको मैग्नेटिक लेंथ बोलते हैं, यहाँ इलेक्ट्रिक लेंथ नहीं बोल सकते, इसलिए मैं ये डिस्टेंस D से दिखा रहा हूं, ये यहाँ पे है। तो डायपोल मोमेंट कितना हो जाएगा QP into D, और ये इंड्यूस सरफेस चार्ज डेंसिटी। ओके, पोलराइजेशन डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, इंड्यूस डायपोल मोमेंट अपॉन वॉल्यूम। इंड्यूस डायपोल मोमेंट डिनोट होगा MP से अपॉन वॉल्यूम। वॉल्यूम कितना रहेगा, क्रॉस सेक्शन एरिया इंटू सेपरेशन, मतलब वो स्लैब का क्रॉस सेक्शनल एरिया और दोनों क्रॉस फेसेस में जो सेपरेशन ए इंटू डी। सोचो एक रेक्टेंगुलर बॉक्स रखा था, उसका साइड का एरिया वर्टिकल एरिया ए है और दो वर्टिकल एरियाज में जो सेपरेशन है वो डी है। तो इंड्यूस डायपोल मोमेंट कितना है क्यूपी इंटू डी, और वॉल्यूम कितना है ए इंटू डी। आई होप यू अंडरस्टूड दिस स्टेप। ओके, तो यहां पे डी कैंसल हो गया, क्या मिला आपको QP अपॉन A, इंड्यूस चार्ज अपॉन एरिया। तो ये हो गया इंड्यूस सरफेस चार्ज डेंसिटी, जो हम लोगों ने यहां पे डिनोट करके रखा है। दिस इज हाउ पोलराइजेशन डेंसिटी या पोलराइजेशन वेक्टर इज नथिंग बट सरफेस चार्ज डेंसिटी। यही टॉपिक आपको मैग्नेटिज्म में भी वापस पढ़ना है, वहां पोलराइजेशन की जगह इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन ये लैंग्वेज आएगा। ठीक है, तो ये हो गया रिलेशन बिटवीन सरफेस, सॉरी इंड्यूस सरफेस चार्ज डेंसिटी एंड इंटेंसिटी ऑफ पोलराइजेशन, ये दो मार्क के लिए प्रिपेयर करने का। अभी और एक रिलेशन है दो मार्क के लिए, ससेप्टिबिलिटी करके एक टॉपिक है, ये आपको मैग्नेटिज्म में भी पढ़ना है। यहाँ इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी है, वहां मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी रहेगा। यहाँ परमिटिविटी वर्ड है, वहां परमियाबिलिटी वर्ड रहेगा। टॉपिक एक ही रहेगा, कंसेप्ट एक ही रहेगा, सिंबल्स का लुक बदलेगा, वहां मैं वापस पढ़ाएगा आपको, टेंशन नहीं लो। यहाँ पे देखो रिलेशन क्या है, जैसे हम लोगों ने कंक्लूड किया कि इंटेंसिटी ऑफ पोलराइजेशन या पोलराइजेशन डेंसिटी वेक्टर पी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू E, राइट? ध्यान रहे ये P और MP एक ही होता है, तो ये P इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू E, तो यहां कांस्टेंट आ गया। कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी इज व्हाट, चाय। इस सिंबल को चाय प्रोनाउंस करते हैं या कोई ची प्रोनाउंस करता है। और ये जो एप्सिलॉन जीरो यहां पे है, इट इज इंट्रोड्यूस जस्ट टू मेक द इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट, यानी लेफ्ट हैंड साइड का डायमेंशन और राइट हैंड साइड का डायमेंशन टू मेक सेम।
दिस एप्सिलॉन जीरो इज व्हाट इंट्रोड्यूस, इसका एक ही यूज है। और यहाँ पे ये जो है सिंबल चार, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी। उसका राइट हैंड साइड क्या हो गया, पी अपॉन एप्सिलॉन जीरो ई, तो इस रेशो को बोला जाता है इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी, रेशो ऑफ पोलराइजेशन डेंसिटी टू अब्सोल्यूट परमिटिविटी टाइम्स इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इज कॉल्ड एज इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी। मैग्नेटिज्म में भी ऐसे ही आएगा, मैग्नेटिज्म में यहाँ पे आएगा इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन पी की जगह, और यहाँ पे आएगा मैग्नेटिक फील्ड ऑफ इंडक्शन, एप्सिलॉन जीरो की जगह आएगा म्यू जीरो, सेम कॉन्सेप्ट है, वहां हम लोग वापस देखेंगे। तो ये इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी क्या कर, इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी क्या करता है, वो डायलेक्ट्रिक का बिहेवियर एक्सप्लेन करता है, इट डिस्क्राइब द इलेक्ट्रिकल बिहेवियर ऑफ डायलेक्ट्रिक। जितना ज्यादा पोलराइज होगा उतना उसका इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी ज्यादा रहेगा, मतलब वीक इलेक्ट्रिक फील्ड में अलाइनमेंट अगर ज्यादा होगा, डिनोमिनेटर छोटा और न्यूमरेटर बड़ा, इस सिचुएशन में ससेप्टिबिलिटी का वैल्यू ज्यादा होगा। तो कौन से डायलेक्ट्रिक का ससेप्टिबिलिटी ज्यादा होगा, द ससेप्टिबिलिटी ऑफ डायलेक्ट्रिक इज मोर फॉर विच डायलेक्ट्रिक्स, द डायलेक्ट्रिक्स इन विच अलाइनमेंट ऑफ डायपोल टेक प्लेस इजीली इवन व्हेन इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाइड इज वीक, दैट इज वन राइट ओके। दूसरा, इन केस ऑफ वैक्यूम इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी इज व्हाट, जीरो। इन केस ऑफ वैक्यूम इलेक्ट्रिक ससेप्टिबिलिटी इज व्हाट, जीरो। वैक्यूम मतलब डायलेक्ट्रिक्स क्या है, वैक्यूम है, तो मॉलिक्यूल्स ही नहीं है, तो डायपोल्स नहीं है, नो अलाइनमेंट, नथिंग राइट। तो वहां पे ई तो आपने अप्लाई किया लेकिन पी इंट्रोड्यूस नहीं हो रहा, दैट इज व्हाई, क्लियर ओके। इसे एक मैं छोटा टॉपिक रिलेट करता हूं, कंसेप्ट ऑफ इलेक्ट्रिक डिस्प्लेसमेंट, जो मैंने ऑलरेडी आपको बोला है, यहां देखो, और जो राइट प्लेट है ये कनेक्टेड टू नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी। आपको याद होगा तो मैंने कैपेसिटर पढ़ाते समय बोला था यह इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन नहीं दिखाने का, क्यों नहीं बोला था, आपको भी यह समझ में आएगा। तो यहां दो कंडक्टिंग प्लेट्स ऑफ कैपेसिटर के बीच में एक डायलेक्ट्रिक इंट्रोड्यूस किया है, ये डायलेक्ट्रिक जो है ये पोलर हो सकता है या नॉन पोलर हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब ये सर्किट क्लोज हो गया, अगर सर्किट क्लोज होगा तो बाहर का जो कंडक्टिंग वायर है ये वाला, इस कंडक्टिंग वायर में जो करंट फ्लो होगा, दैट करंट इज ड्यू टू माइग्रेशन ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज, माइग्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम लोअर पोटेंशियल टू हायर पोटेंशियल। सो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज इन द कंडक्टिंग वायर गिव्स यू कंडक्शन करंट, कंडक्शन करंट इस प्लेट से बाहर से इस प्लेट तक फ्लो होगा। व्हाट अबाउट द डायलेक्ट्रिक, डायलेक्ट्रिक में तो फ्री चार्जेस है ही नहीं, तो सर्किट क्लोज कैसे होगा, दैट क्वेश्चन वॉज इंट्रोड्यूस बाय द साइंटिस्ट मैक्सवेल। तो मैक्सवेल ने कंसेप्ट ऑफ डिस्प्लेसमेंट करंट इंट्रोड्यूस किया, कैसे देखो, जब आप बैटरी कनेक्ट करोगे तो आपका लैंग्वेज क्या रहेगा, लेट कैपेसिटर इज चार्ज, तो बाहर का कंडक्टिंग वायर में से करंट फ्लो होगा, इट इज माइग्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से, उसको कंडक्शन करंट बोलेंगे। और जैसे आप ये पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाओगे तो यहां पॉजिटिव चार्ज आ गया और यहां निगेटिव चार्ज इंड्यूस हो गया। तो ये जो डायलेक्ट्रिक्स है, ये डायलेक्ट्रिक्स में क्या होता है, मानो ये पोलर डायलेक्ट्रिक्स है तो डायपोल्स बाय डिफॉल्ट अवेलेबल है, तो डायपोल्स मतलब बाउंड चार्जेस है, फ्री चार्जेस नहीं, दो द चार्जेस आर बाउंड, लेकिन वो चार्जेस डायपोल्स रोटेट होंगे,
और अलाइन हो जाएंगे. तो डायपोल्स का रोटेट होना गिव्स यू द करंट इनसाइड द डाइलेक्ट्रिक. दैट करंट इज कॉल्ड एज व्हाट? डिस्प्लेसमेंट करंट. और इस डिस्प्लेसमेंट करंट की वजह से आप बोल सकते हो कि ये सर्किट जो है ये क्लोज सर्किट है. इज इट क्लियर? ओके. वंस अलाइनमेंट कंप्लीट हो गया, डिस्प्लेसमेंट करंट जीरो हो जाएगा और आप तभी बोलोगे कि कैपेसिटर इज फुल्ली चार्ज. इसलिए मैंने आपको बोला था कि फुल्ली चार्ज कैपेसिटर के लिए ये करंट का डायरेक्शन नहीं दिखाने का. ये करंट का डायरेक्शन तभी तक दिखाने का जब तक कैपेसिटर चार्ज हो रहा है. इसलिए मैंने आपको कैपेसिटर का लेक्चर में बोला था, कैपेसिटर जब आप चार्जिंग के लिए स्टार्ट करोगे तो ये शॉर्ट सर्किट एक्ट होता है और जैसे फुल्ली चार्ज हो जाएगा ये ओपन सर्किट एक्ट होता है. जब चार्ज करना शुरू करोगे मतलब जीरो टाइम पे ये शॉर्ट सर्किट एक्ट होता है, मतलब अपोज नहीं करता क्योंकि चार्जेस रीसेट हो रहे हैं. और जैसे फुल्ली चार्ज हो जाए ये फर्दर चार्ज डिपोजिशन को अलाउ नहीं करेगा, इसका मतलब ये ओपन हो जाता है, इनफाइनाइट रेजिस्टेंस इंट्रोड्यूस करता है. इसलिए मैं आपको करंट का डायरेक्शन दिखाने को नहीं बोलता था. ठीक है, ये यहाँ पे जो है कंटेंट, ये आप वापस पढ़ लो, जो मैंने एक्सप्लेन किया वही है ये कंटेंट. अभी डिस्प्लेसमेंट करंट और कंडक्शन करंट में रिलेशन क्या है ये हमें फाइंड आउट कर रहे हैं. छोटा सा टॉपिक है ये, देखो इन दो कंडक्टिंग प्लेट के बीच में कोई भी एक पॉइंट लो, उस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी कितना रहेगा? गॉस थ्योरम का तीसरा एप्लीकेशन, वो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी रहेगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो के. इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी एट अ पॉइंट जस्ट नियर द कंडक्टिंग प्लेट कितना रहता है? यहां पे इसके दोनों के अंदर कितना रहेगा? सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो के, राइट? बट व्हाट इज सिग्मा? चार्ज अपॉन एरिया. तो चार्ज अपॉन एरिया इंटू एप्सिलॉन जीरो के. ये जो के है इज डायलेक्ट्रिक का डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट. ये फॉर्मूला में क्यू एज अ लेफ्ट हैंड साइड लिखता हूं, Q is equal to A epsilon 0 KE. अब इस फॉर्मूला में ना तो A बदलेगा ना epsilon 0 बदलेगा ना K बदलेगा. जैसे आप इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ाओगे वैसे Q भी बढ़ेगा. यहाँ पे चार्जेस रिसाइड भी होते जाएंगे और चार्जेस डिस्प्लेस भी होंगे. डिफरेंशिएट करो तो dQ by dt जो भी हो रहा है टाइम के साथ हो रहा है, तो डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू टाइम. तो dq by dt is equal to a epsilon 0 k, जो मैंने बोला टाइम के साथ नहीं बदलेगा, d by dt. dq by dt is conduction current और यहाँ d by dt को बोला जाता है displacement current. ये पूरा जो right hand side है d by dt epsilon 0 k a. अगर आप इसका unit find out करेंगे तो इसका unit आएगा coulomb per second. तो ये पूरा राइट हैंड साइड इज एनालॉगस टू द क्वांटिटी कॉल्ड करंट. तो इस करंट को बोला जाता है डिस्प्लेसमेंट करंट, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करने से चार्जेस माइग्रेट नहीं हो रहे, खाली बाउंड चार्जेस रोटेट हो रहे. दिस इज अवर लेफ्ट हैंड साइड इज कंडक्शन करंट, राइट हैंड साइड इज डिस्प्लेसमेंट करंट. सो करंट्स आर सेम, इसलिए आप सर्किट को क्लोज बोल सकते हो. और कंडक्शन है करंट एंड डिस्प्लेसमेंट करंट कैसे हो गया? न्यूमेरिकली सेम हो गया, तो सर्किट वैलिड हो गया. ओके, नाउ इन अ नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ डायलेक्ट्रिक इंट्रोड्यूस इन इलेक्ट्रिक फील्ड. अगर उसका विड्थ कम ज्यादा रहेगा तो ये पार्ट हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे यहाँ पे. ठीक है, ओके, हियर विल स्टॉप. थैंक यू.